वेल हेलो एंड वेलकम बैक, वी आर डूइंग वेल। सो कुछ ही महीनों पहले हमने वीडियो डाला था टिगोर ईवी के बारे में। बहुत सारे जनों को फैन नॉइज का इशू आ रहा था और हमको भी आया, हमारे टिगोर ईवी में भी फैन नॉइज का इशू आया। वो चाहे आप गाड़ी लॉक करो, अनलॉक करो, दरवाजा खोलो, गाड़ी ऑन रहे नहीं रहे तो भी फैन का नॉइज नॉन स्टॉप आते रहता है। इवन चार्जिंग के टाइम पे अगर आप गाड़ी चार्ज कर रहे हो तो नॉन स्टॉप फैन का आवाज चालू है। तो कुछ ही महीने पहले ये प्रॉब्लम आया था और कुछ ही महीने पहले हमने वीडियो भी डाला था और कुछ ही महीने पहले हमने वो प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश भी की थी। और कुछ ही महीने पहले टाटा ने अपडेट भी निकाला था, पिगटेल करके कुछ अपडेट था जिसका वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पे है। और वो टाइम पे हमने अपने कार को अपडेट भी कराया, वो जो भी पिगटेल का अपडेट था वो सब भी कराया और जितना डाटा ने बोला सब करवाया। उसके बाद में भी पिगटेल अपडेट के बाद में भी कुछ चीजें उड़ गई थी जो आपको वीडियो में भी बताया था। अभी तो याद नहीं कि क्या उड़ गया था, बट देन वो टाटा ने चेंज करके दिया था। टाटा सर्विस सेंटर पे गए थे तो उन्होंने कुछ पार्ट चेंज करके दिए थे, बट देन फिर से हमको सेम प्रॉब्लम आ रहा है कुछ टाइम पहले से। तो हमको लगा था कि मे भी हो सकता है ठंडी की वजह से, क्योंकि तो अभी पुणे के अंदर ठंडी थोड़ा ज्यादा है, तो मे बी वी आर जस्ट थिंकिंग कि गाड़ी ज्यादा ठंडा हो गया है या समझ में नहीं आ रहा था। सो अभी कुछ ही टाइम पहले ऐसा प्रॉब्लम आ रहा था तो एक दो दिन हमने नोटिस किया। उसके बाद में हमने बोला कि ये तो नॉन स्टॉप आ रहा है, एसी भी ऑफ है तो भी आवाज आ रहा है। अभी भी गाड़ी ऑन नहीं है, मैं सिर्फ गाड़ी में बैठा हूं तो भी पीछे से आवाज आ रहा है। थोड़ा खिड़की नीचे करके आपको सुनाता हूँ आवाज, पता नहीं आपको आवाज आ रहा है कि नहीं। अभी तो फैन का नॉइस आप सुन सकते रहोगे। मैं 2 मिनट के लिए शांत होता हूँ। अभी जाके फैन बंद हुआ है, तो मैं कुछ भी मूवमेंट करूंगा गाड़ी में तो फैन फिर से ऑन हो जाएगा। जैसे कि मैं दरवाजा खोलता हूँ, दरवाजा खोला, फैन चालू हो गया। तो पता नहीं क्या सीन है इसका, फैन का क्या सीन है नहीं समझ आ रहा है। तो गाड़ी का एक्चुअली अभी सर्विसिंग का भी टाइम आ गया है, तो हम सोच रहे हैं कि फिर से एक बार जाके दिखाएंगे कि क्या प्रॉब्लम है। और हमको बीच में एक बार कॉल भी आया था कि पिगटेल का सेकेंड अपडेट आया है। तो पिगटेल का पहला अपडेट क्या था, तो पहले अपडेट में ही आपको अच्छे से ठीक कर देना चाहिए था ना। तो ये सेकेंड अपडेट में अभी फिर से ये फैन नॉइज अभी तो चालू हो गया है, तो सेकेंड अपडेट फिर से पिगटेल का आया है। वो सेकेंड अपडेट करो, सेकेंड अपडेट करने के बाद में कुछ पार्ट उड़ जाएगा, फिर से सर्विस सेंटर जाओ, फिर वो पार्ट चेंज कराओ, सेकेंड अपडेट फिर से पिगटेल का करना पड़ेगा। तो कुछ ही टाइम पहले ही हमको कॉल आया था कि सेकेंड अपडेट आया है पिगटेल का। तो वी जस्ट थिंकिंग कि उन्होंने गलती से, मे भी हो सकता है कि ऐसे ही कॉल कर दिया हो कि पिगटेल का अपडेट आया है। तो हमने उनको बोला कि पिगटेल का ऑलरेडी अपडेट तो हो चुका है, बट देन उन्होंने बोला नहीं कि पिगटेल का और एक अपडेट आया। अपडेट आने से पहले ही गाड़ी में प्रॉब्लम चालू हो गया है। तो लेट्स सी, आपको दिखाते हैं फिर से जो सेम चीज हो रही है। पहले वाले वीडियो में भी वही चीज हो रही थी, अभी भी वही चीज हो रही है, आपको दिखाते हैं। तो पूरा वीडियो एंड तक देखो। सर्विस सेंटर पे जाएंगे, देखते हैं ये क्या प्रॉब्लम है, उसके बाद में आपको अपडेट करेंगे। बट अभी के लिए आपको दिखाते हैं कि कार में ये फैन नॉइस फिर से आ रहा है और बहुत सारे लोगों को आ रहा है। ये फिर से हमको कमेंट्स में आना चालू हो गए, प्लस इंस्टाग्राम पे मैसेज कर रहे थे लोग, तभी जाके हमको मालूम पड़ा और तभी हमारे कार में ये प्रॉब्लम चालू हुआ। तो बाहर चलते हैं और आपको दिखाते हैं। एक चीज मैंने क्या नोटिस की है कि अगर मैं कार अनलॉक करता हूँ या लॉक करता हूँ, कुछ भी करता हूँ, जैसे अभी अनलॉक करता हूँ तो फैन चालू हो जाएगा, सुनना। और ये फैन का नॉइस चालू हो गया है फिर से। तो वही सब सेम चीजें हो रही हैं बार बार। वो मैं कार अनलॉक करूं या लॉक करूं, अभी जैसा फैन का आवाज बंद हो गया, कार तो लॉक नहीं किए, बट देन फैन का नॉइस फिर से चालू होगा, बंद होगा। मैं कुछ भी कार में मूवमेंट करूंगा, जैसे दरवाजा खोल रहा हूँ या क्या। तो लेट्स सी, अभी देखो दरवाजा खोलते हैं। अभी दरवाजा खोला, फैन का नॉइस फिर से चालू, आपको आगे जाके सुनाते हैं। तो ये क्या सीन है नहीं समझ आ रहा है। अभी जैसा फैन का नॉइज बंद हो चुका है, कार लॉक करता हूँ, फिर से फैन का नॉइज आएगा। ये फैन का नॉइज फिर से चालू। अभी तो गाड़ी बंद ही है, गाड़ी को ऑन नहीं किया है, बट एक चीज हमने नोटिस क्या की है कि अगर ब्रेक पे पैर है पूरा टाइम, गाड़ी ऑफ है बट ब्रेक पे अगर आपने पैर रखा है
तो फैन जो है वो नॉन स्टॉप ऑन ही रहेगा, बंद नहीं होगा। ब्रेक से जैसे पैर आप निकालोगे कुछ टाइम में फैन बंद हो जाएगा। देखते हैं। जैसे कि आप लोगों ने पीछे से आवाज आता होगा आपको फैन का, तो अभी टोटली बंद हो चुका है। मैं फिर से ब्रेक पे पैर रखता हूँ। मैंने फिर से ब्रेक पे पैर रखा और आप आवाज सुन सकते हो, फिर से आना चालू हो गया। अभी तो मैंने पैर निकाल दिया है, बट देन ये क्या प्रॉब्लम है कुछ समझ नहीं आ रहा है कि आप गाड़ी ऑन करो ना करो, ब्रेक पे पैर रखो तो भी फैन का आवाज आ जाता है। क्या सीन है नहीं पता हमको। जैसे कि आप लोगों ने देखा कि ये फिर से फैन का नॉइज चालू हो गया है। और अभी वियर्ड थिंग क्या हो रही है कि गाड़ी ऑफ है, गाड़ी ऑन नहीं है, बट देन ब्रेक पे मैं पैर रख रहा हूँ तो भी फैन का नॉइज चालू हो रहा है। पहले जब भी हुआ था ये प्रॉब्लम कुछ महीने पहले, तभी ऐसा कुछ नहीं था कि ब्रेक पे पैर रख रहे हैं तो फैन ऑन हो जा रहा है, एसी भी ऑफ है, सब कुछ ऑफ है, पूरा गाड़ी ऑफ है, और ब्रेक पे जैसे ही पैर रख रहे हैं फैन का नॉइज चालू हो रहा है। तो क्या सीन है हमको कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। जाएंगे कुछ टाइम बाद हम लोग शोरूम सर्विस सेंटर जाके दिखाएंगे कि ये क्या प्रॉब्लम हो रहा है। अगर आप लोगों को ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है तो प्लीज कमेंट में बताओ हमको कि आप लोगों के साथ में क्या क्या प्रॉब्लम आ रहा है, टिगोर ईवी में कुछ नवा प्रॉब्लम आ रहा है कि नहीं। बट इधर हम लोग ऐसा कंप्लेन वगैरह नहीं कर रहे, बट देन यस कि अगर कुछ अपडेट निकाल रहे हो तो एक ही बार में पूरा कंप्लीट करो। बार बार पिकटेल का अपडेट आ रहा है, अभी सेकेंड अपडेट जो हम लोग करने वाले हैं, तो अभी सेकेंड अपडेट में प्रॉब्लम ठीक होगा। यही है कि भाई अगर आप अपडेट निकाल रहे हो तो एक ही बार में पूरा कंप्लीट करो। अपडेट की बात कर रहे हैं तो कुछ ही टाइम में हमारे पास अभी टिगोर ईवी में रीजन लेवल का अपडेट मिलने वाला है, टीपीएमएस का अपडेट मिलने वाला है, वॉच सपोर्ट मिलने वाला है, ये सब होने वाला है। क्रूज कंट्रोल तो नहीं मिल रहा है हमको, बट देन ठीक है, इसके बारे में हम कब और किसी वीडियो में बात करेंगे जब ये अपनी कार हम अपडेट करेंगे। बट देन यस, अब भी जो प्रॉब्लम है हमको आ रहा है फैन के नॉइज का। अगर आप में से कितने लोगों को फैन का नॉइज आ रहा है प्लीज कमेंट में बताइए, और क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रहा है वो भी बताइए हमको। अगर वो सेम प्रॉब्लम हमारे साथ में भी आ रहा है तो हम वीडियो बनाने की कोशिश करें। ये सिर्फ हमको आप लोगों से शेयर करना था। कुछ टाइम हम इतने टाइम से नोटिस कर रहे हैं कि फैन का नॉइज फिर से चालू हो गया है। तो आप में से कितने लोगों को ये प्रॉब्लम आ रहा है कमेंट में बताओ, एंड विल सी यू इन द नेक्स्ट वन।